फुल वीडियो देखो, अगर हंसी नहीं आया तो एमबी रिटर्न कर दूंगा। एक बेवड़े ने रात को 12 बजे वाइन शॉप के मालिक को फोन लगाया। बेवड़ा, तेरी दुकान कब खुलेगी? मालिक, सुबह 9 बजे। बेवड़ा, तेरी दुकान कब खुलेगी? मालिक, बताया ना सुबह 9 बजे। बेवड़े ने फिर फोन लगाकर पूछा, दुकान कब खुलेगी? मालिक बोला, अबे बेवड़े, कितनी बार बताऊं सुबह 9 बजे दुकान खुलेगी, सुबह 9 बजे। बेवड़ा बोला, मैं दुकान के अंदर से बोल रहा हूँ। घबराकर मालिक दुकान पर पहुंचा, ताला खोल के चेक करने लगा। तभी बेवड़ा पीछे से आया और बोला, लेकिन उसे सुनने से पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेगी। अगर आपने अगले 3 सेकंड में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। 3, 2, 1, go! तो अब सुनिए, बेवड़ा बोला, अब दुकान खोल ही दी है तो एक क्वार्टर ही दे दें।